सब्सक्राइब कीजिए टेक टू टेक चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियोस का नोटिफिकेशन इंस्टेंट पाने के लिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ और टेक टू टेक चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में ये बोया BY-M1 लेवलियर माइक्रोफोन का अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और आपको दिखाने वाला हूँ साउंड डिफरेंस कैसा होता है, आपके DSLR में कैसा साउंड आता है और ये माइक्रोफोन यूज़ करके कैसा साउंड आता है आपको वो दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने ये अमेज़न से बाय किया है। अगर आप ये माइक्रोफोन बाय करना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। तो बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पे देखिए ये बिल है, इसको भी साइड में कर देते हैं। और ये रहा हमारा बॉक्स। तो चलिए अभी बॉक्स में क्या क्या लिखा है वो देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है बोया कंपनी क्या है, लेवलियर माइक्रोफोन। यहाँ पे ऑथेंटिसिटी चेक करने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है, स्क्रैच करके आप ऑथेंटिसिटी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए सुपर साउंड फॉर प्रेजेंटेशन एंड वीडियो रिकॉर्डिंग। यहाँ पे मॉडल नंबर लिखा हुआ है BY-M1 और यहाँ पे इसका एक पिक्चर दिया हुआ है। और यहाँ पे कहाँ पे कंपेटेबल है यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए मोबाइल, टैबलेट, लैपटॉप, DSLR और कैमकोडर सभी पे ये कंपेटेबल है। और यहाँ पे भी वही चीज़ लिखा हुआ है, मॉडल नंबर है। यहाँ पे सेलर का नाम लिखा हुआ है, मॉडल नंबर, प्राइस यहाँ पे देखिए दोस्तों 1650 लिखा हुआ है, लेकिन ये आपको 850 में मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों कुछ फीचर्स दिया हुआ है, क्लिप ऑन माइक फॉर स्मार्टफोन, DSLR, कैमकोडर, ये सब लिखा हुआ है। ओमनी डायरेक्शनल कंडेंसर माइक्रोफोन, मतलब ये सभी तरफ से साउंड को कैच करता है, ऑल साइड से। हाई क्वालिटी कंडेंसर इन आइडियल फॉर वीडियो यूज़, तो ये वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए आइडियल है। तो मैंने तो ये यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए मैंने ये परचेज किया है। लो हैंडलिंग नॉइज कम आता है यहाँ पे। तो क्या क्या बॉक्स में इंक्लूड है ये लिखा हुआ है, इंक्लूड लैपल क्लिप है शर्ट के कॉलर में लगाने के लिए, ये क्लिप दिया गया है। एक बैटरी है DSLR के साथ यूज़ करने के लिए। फोम विंड स्क्रीन है नॉइज़ कैंसलेशन के लिए। और एक 1/4 इंच अडेप्टर है। और यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। सेम चीज़ लिखा हुआ है, कुछ नया नहीं है। नीचे कुछ नहीं है, ऊपर भी कुछ नहीं है। यहाँ पे देखिए सेम चीज़ लिखा हुआ है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के ये बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे कोई सील वगैरह तो नहीं है, लगता है नहीं सील वगैरह नहीं है, तो ये डायरेक्ट ओपन हो जाता है। यहाँ पे देखिए बॉक्स को ओपन करते ही यहाँ पे आ गया कुछ यूज़र मैनुअल। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कैसे यूज़ कर सकते हैं। इसको साइड में करते हैं और यहाँ पे देखिए ये वारंटी कार्ड है, तो इसको भी साइड में कर देते हैं। और अंदर बॉक्स में और कुछ नहीं है दोस्तों, इसको साइड कर देते हैं। और यहाँ पे देखिए दोस्तों एक सुंदर सा एक पाउच दिया गया है, जिसमें ब्रांडिंग किया गया है बोया का। तो बहुत ही अच्छा पाउच है दोस्तों, सॉफ्ट मटेरियल का है। और इसे आप यहाँ ऐसे क्लोज भी कर सकते हैं और यहाँ से ओपन हो सकता है। तो पाउच के अंदर ही सब कुछ दिया गया है। यहाँ पे देखिए पाउच के अंदर और कुछ नहीं है। तो ये सिलिका जेल है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों एक्सेसरीज वगैरह सब कुछ दिया गया है, सब खोल के दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए 1/4 इंच एडाप्टर दिया गया है। यहाँ पे ये रहा एक, ये विंडशील्ड दिया गया है छोटा सा। और ये एक बैटरी दिया गया है DSLR के साथ यूज़ करने के लिए। और यहाँ पे कॉलर में लगाने के लिए ये क्लिप दिया गया है। और ये रहा हमारा माइक्रोफोन। और ये वायर दोस्तों बहुत ही बड़ा है, 20 फीट लंबा है। आप देख सकते हैं कितना बड़ा है ये। यहाँ पे देखिए इस तरफ हमारा माइक्रोफोन है और यहाँ पे 3.5 mm जैक है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों बोया का ब्रांडिंग है। और यहाँ पे देखिए अगर आप DSLR कैमरास में यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऊपर करना होगा आपको। और आप अगर स्मार्टफोन में यूज़ करना चाहते हैं तो ये आपको नीचे करना पड़ेगा। तो दोस्तों अभी आपको दिखा देते हैं ये सब एक्सेसरीज आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो पहले आपको बैटरी इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपको इस तरफ घुमाना है, देखिए ये ओपन हो गया। यहाँ पे देखिए दोस्तों बैटरी इंस्टॉल करने का जगह है।
तो बैटरी मैंने पाउच से निकल दिया है। यहाँ पे देख सकते हैं अब लिखा हुआ है ALR44 और यहाँ पे देखिए प्लस साइन है, तो ये प्लस साइड है। ये देखिए यहाँ पे प्लस लिखा हुआ है और यहाँ पे इस तरफ माइनस है, तो ये साइड इस तरफ रहेगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों स्प्रिंग दिया हुआ है, तो ये ऐसे जाएगा। आप ठीक से बैटरी इंस्टॉल कीजिएगा, मैं दिखा रहा हूँ। देने के बाद यहाँ पे देखिए थोड़ा सा आपको प्रेस करना है। ये देखिए प्रेस करते ही अंदर ये चला गया है, तो ऐसे आपको इंस्टॉल करना है। उसके बाद ये कवर क्लोज करना है। ये हो गया दोस्तों। बैटरी आप तभी इंस्टॉल कीजिएगा जब आप DSLR के साथ आप ये माइक्रोफोन यूज़ करेंगे, क्योंकि आप स्मार्टफोन या लैपटॉप या कंप्यूटर के साथ यूज़ करेंगे तो आपको बैटरी लगाने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। और आप अगर ये माइक्रोफोन स्मार्टफोन, लैपटॉप, DSLR सभी के साथ यूज़ करते हैं तो बैटरी इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे देखिए मोड है कैमरास के लिए, ये ऊपर ऑन करके रखिए और जब यूज़ हो जाएगा तभी आप ये डाउन करके ऑफ़ कर दीजिएगा। ऑफ़ अगर नहीं करेंगे तो बैटरी आपका डाउन हो जाएगा। तो अभी दिखाते हैं दोस्तों ये विंडशील्ड कैसे इंस्टॉल करते हैं। ये लिया मैंने, तो ये बहुत ही ईजी है दोस्तों। ये विंडशील्ड इंस्टॉल हो गया। तो अभी दिखाते हैं दोस्तों ये क्लिप कैसे इंस्टॉल करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों इस तरफ जो है ये वाला पोर्शन यहाँ पे नीचे देखिए यहाँ पे जाएगा, तो आप थोड़ा यहाँ पे लगा के प्रेस कीजिए, खट से आवाज़ आया और ये इंस्टॉल हो गया। तो अभी आप कॉलर पे ये लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए तो हो गया। और यहाँ पे देखिए दोस्तों 1/4 इंच का जो कनेक्टर है, तो ये DSLR, लैपटॉप या स्मार्टफोन में तो यूज़ नहीं होता है, तो ये जहाँ पे यूज़ होता है तो ये आप ऐसे यहाँ पे कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी मैं इस माइक्रोफोन का साउंड क्वालिटी कैसा है आपको चेक करके बताने वाला हूँ। तो अभी जो आप साउंड सुन रहे हैं वो मेरा DSLR Canon 200D से रिकॉर्डिंग हो रहा है। तो अभी मैं ये 3.5 mm जैक मैंने DSLR पे इनपुट करने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो स्विच है यहाँ पे देखिए ऑफ या स्मार्टफोन मोड पे है, तो आप स्मार्टफोन से रिकॉर्ड करेंगे तो ये वाला मोड पे, नहीं तो सबसे पहले आप ये चेंज करना मत भूलिए। अगर आप DSLR से रिकॉर्ड कर रहे हैं तो चेंज कर देता हूँ, कैमरा मोड पे कर देता हूँ। यहाँ पे ऊपर उठाना है, तो कैमरा मोड पे मैंने कर दिया है। तो अभी प्लग इन करके बताता हूँ आपको। तो दोस्तों अभी मैंने प्लग इन कर दिया है, तो साउंड का डिफरेंस क्या आ रहा है तो आप लोग ज़रूर बोलिएगा। तो अभी आपको मैं कॉलर पे लगा के दिखा देता हूँ। तो ये क्लिप जो है इसको थोड़ा स्प्रेड करना है, और दोस्तों आप कॉलर में लगाने के वक्त ज़रूर ध्यान में रखेंगे कि थोड़ा सा नीचे लगाइएगा आप, क्योंकि आपके मुंह से जो हवा निकल रहा है उससे आपका वॉइस थोड़ा कंप्रोमाइज़ हो सकता है, यानी कि थोड़ा विंड का आवाज़ आ सकता है। तो लगभग आपके मुंह से आपका माइक्रोफोन 8 से 10 इंच डिस्टेंस में होना चाहिए, तो तभी अच्छा साउंड आएगा दोस्तों। तो दोस्तों अभी मोबाइल से कैसे साउंड आता है साइड बाय साइड वो भी कंपेयर करके आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अभी जो आप साउंड सुन रहे हैं वो मेरे मोबाइल से रिकॉर्ड हो रहा है। मेरा मोबाइल फ़ोन है Asus Zenfone Max Pro M1। हेलो हेलो टेस्टिंग टेस्टिंग। तो दोस्तों अभी मोबाइल पे रिकॉर्डिंग करने के लिए आप यहाँ पे जो देख रहे हैं अभी तो कैमरा मोड पे है, तो इसे आप चेंज करना पड़ेगा ऑफ या स्मार्टफोन मोड पे, ये इसे नीचे लाना पड़ेगा। तो अभी ये मोबाइल पे रिकॉर्डिंग चालू होगा, तो ये थोड़ा ध्यान में रखेंगे। तो दोस्तों अभी मैं मोबाइल पे प्लग इन कर देता हूँ। ये मैंने प्लग इन कर दिया। तो अभी जो आप साउंड सुन रहे हैं वो मैंने मोबाइल पे ये माइक्रोफोन लगा के साउंड रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। तो साउंड कैसा आ रहा है तो आप बोलिए हेलो हेलो टेस्टिंग टेस्टिंग। मेरा मोबाइल है Asus Zenfone Max Pro M1। और दोस्तों ये जो साउंड आप सुन रहे हैं पूरा ओरिजिनल साउंड है, मैंने सॉफ्टवेयर से कुछ भी एडिट नहीं किया है, कुछ भी नॉइज़ रिडक्शन नहीं किया है। तो आप बोलिए कैसा साउंड क्वालिटी है। तो मैंने साउंड क्वालिटी चेक करके देखा है तो क्वालिटी बहुत ही बढ़िया आ रहा है दोस्तों। तो एक यूट्यूबर के लिए ये तो परफेक्ट माइक है, लेकिन आप लोगों को कैसा लग रहा है आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलिएगा। और हाँ दोस्तों, DSLR में साउंड रिकॉर्डिंग होने के बाद माइक्रोफोन का स्विच ऑफ करना मत भूलिएगा, क्योंकि आप ऑन रखेंगे तो आपका बैटरी बहुत ही जल्दी ड्रेन हो सकता है।
तो दोस्तों वीडियो इतना तक ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ प्रेस द लाइक बटन। अगर इसके बारे में कोई भी सवाल हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर कीजिएगा। और आप ये माइक बाई करना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दिया है, वहाँ से आप बाई कर सकते हैं। इसका प्राइस ही बहुत ही अप डाउन होता है, बीच में तो 1500-1600 चला गया था, लेकिन अभी बहुत ही नीचे आ गया है दोस्तों, 850-900 में मिल रहा है, तो आप बाई कर सकते हैं। तो वीडियो इतना तक ही दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर एंड मेरा वीडियोस जरूर देखते रहिएगा।